फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Realme 12 Pro एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन में साउंड की प्रॉब्लम आती है तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीस्टार्ट करना है। फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उँगली से दबा के रखना है। तो आपकी स्क्रीन के सामने एक छोटा-सा पेज ओपन हो जाएगा इस तरीके का। इसमें आपको बीच वाला बटन जो है इसे रीस्टार्ट की तरफ खिसका देना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होके ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा और रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है, ठीक है? अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन का स्टेटस बार ये ओपन करना है। इसमें अगर आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो साइलेंट मोड से हटा के रखना है। अगर आपके फ़ोन का ब्लूटूथ भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड है तो ब्लूटूथ को भी बंद रखना है और अगर आपके फ़ोन का एयरप्लेन मोड अगर चालू है तो इसे भी आपको बंद रखना है। ये जो मैंने आपको स्टेटस बार में 3 सेटिंग बताई ना, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रह जाती है ना तो इससे हमारे फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो इन तीनों सेटिंग को आपको बंद रखना है। इन तीनों सेटिंग को तब चालू करना है जब आप इनका यूज़ करेंगे, बाकी समय बंद करके रखना है, ठीक है ना? अब देखिए, अगला काम करना क्या है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। पहले तो मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आप चालू कर लीजिए, इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे आपको सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है, ठीक है? आपको नीचे की साइड सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन आपको डायरेक्टली सेटिंग पेज में लाएगा। आपको जो है इस वाले पेज में कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड, इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना? अब देखिए, यहाँ पर आपको अगला काम करना क्या है, आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर होता है उसे आपको हल्के हाथों से साफ़ करना है। होता क्या है, मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल-मट्टी चिपक जाती है जिसके कारण भी साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो ध्यान रखिएगा, मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ़ करना है, ठीक है? अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन का रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। इसमें सबसे ऊपर ये सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको जो है ना नीचे की साइड एक ऑप्शन मिलेगा ये वाला, इरेज़ ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट का। फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको इस सेटिंग पेज में लाएगा। आपको नीचे इरेज़ ऑल डेटा पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है ना? तो दोस्तों, इस वीडियो में मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने से आपके फ़ोन की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है? देखिए दोस्तों, आपके है ना मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर है वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसके कारण आपके फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में आप अभी तक जितने सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं, ठीक है ना?